आपको ड्राइंग सीखनी है तो ये वीडियो को एंड तक जरूर देखना। हाँ, इसका नाम है भोला, ये एक एलिफेंट है। सबको हेलो करो, हेलो। सो लेट्स स्टार्ट आवर टुडेस वीडियो। A few moments later. और ये इनने बनाई है। आपको भी अपनी एज को सेव करना चाहिए। ये हमने कुछ स्लोगन्स लिखे और ये हमने प्लास्टिक बॉटल में ट्री बनाया है। हमें कभी कुछ भी प्लास्टिक चीज से कुछ भी नया बनाना चाहिए। प्लास्टिक पूरी दुनिया में नहीं तो फैल जाएगा और पूरी दुनिया को गंदा कर देगा। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। बाय।